स्वागत है आपका हमारे बाइक की आगे सर्विस खराब चल रहा है। मैं जा रहा बिलासपुर चौक पे इसकी नई सामान भाई सर्विस अड्डा पहुंच गई भाई। टावर ही टावर लग रहा है दुनिया भर का भाई। हेलमेट लगा उतार के धर रहा बीच में तो भाई हाईवे भागा जानते भाई। चलो तो भाई हाईवे की दौलत पहुंच गया। कितने एक दो स्टार एक्सीडेंट की रही ओपन है भाई कभी जाम 6 महीना होगा पुलिया का रास्ता चलता यो पुलिया ना बन गया कैसे रास्ता मत काट रहा यो ही रास्ता छोड़ रखा बस पुलियो पालियो बन रहा है बाइक नहीं छोड़ के रुक गए पार कोई उड़ा ले जाएगा चाबी चुब्बी हम ही छोड़ को चलू मिर्च दे फ्राई कर धर रखी मिर्च मार मन ले लिया खातर एक ड्यू आ जाते ड्यू पे आओ चल भाई। कितनी दूर रहेगा तो भाई पहुंचना हो रहा कैसी बाइक खड़ी नई बड्डा टूटी पड़ी है गति सिस्टम तोड़ रखा खिंडा दी भाई नई बाइक वह तरह सब किमना है वह तरह खिंडा रखी गति चल दियो नीचे 9 बाइक बता रहा है 9 बाइक रात 2-3 बजे में कराए मतलब घर से सर्विस हो रही भाई सारी भाई। ये तो चल दिया उल्टा ऊपर ही अपना आप कर देगा सर्विस बाहर खुला में भाई नीचे तो भाई नीचे ले गो मैंने अपना आप कर देगा सही कि जाना है देख के छाया ढूंढ तो डोल खेता ठीक है या मोटरसाइकिल का नंबर है भाई तो कि जाए बैठे देख यही जगह में ले रहे मैंने तो घाल लिया अपनी ड्यू एक अरे मैं दूसरा गिलास में घाल दा यहाँ ने नीचे घेर दी बोतल ही उरे लुढ़ा दी अरे भाई 2-3 बार खिंडवा दिया काम चिल्ड रहता था ना पैप से तो पीली जाएगा देखा बाइक ने दिखा ये सिस्टम हो तो भाग को आगे तो भाई आ खड़ी है बाइक कद होएगी अभी
परसों आता है तो मैं को भी लोग बन के तैयार अब जा रहा हूँ ऊपर एजेंसी में। सर्विस तो होगी, जो अपने साथ के बांध रहे हेलमेट के काम आएगा। फ्री में तो आ भी लिया नूरी। चलो भाई यार सूट रहा था मैंने। सर्विस करवा के सारा